أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين صلوات پڑھی محمد صلى الله سب سے پہلے آپ تمام کی خدمت میں سلام عرض ہے. دوسری بات, پہلی نشست ہے آپ تمام کی خدمت میں, بندہ حقیر پہلی دفعہ حاضر ہوا ہے, اور دوسری گزارش یہی ہے کہ میری زبان مادری زبان اردو نہیں ہے, ہو سکتا ہے کچھ کاکی میں کوئی غلطی ہو مگر مطلب میں کوئی غلطی تو نہیں ہوگی, بہرحال اس کو آپ درگزر کریں گے. آج کا موضوع جو ہے موضوع سخن گفتگو دو موضوعات پر ہے. ایک ہے شب جمعہ کی فضیلت اور روز جمعہ کی فضیلت, اور دوسرا موضوع جو ہے شب جمعہ کے اعمال اور روز جمعہ کے اعمال. کوشش کریں گے اگر بیان ہو سکے تو تمام کے تمام بیان ہوں گے, نہیں تو جہاں تک ممکن ہوگا بیان کریں گے انشاءاللہ العزیز. سب سے پہلی بات آپ کی خدمت میں گزارش کرنی یہ ہے کہ ہر کام کے لیے کچھ مناسب وقت ہوا کرتا ہے. ابتدا کرنے کے لیے بھی, کسی کام کے شروع کرنے کے لیے ہماری حوزہائے علمیہ میں, مدارس میں, کسی بھی کام کے شروع کرنے کے لیے, خصوصاً کتاب پڑھائی کی شروع کرنے کے لیے ترجیح دی جاتی ہے کہ بدھ کے روز شروع کیا جائے یا پیر کے روز. کیوں؟ اس کام میں جو ہے وہ تاخیر نہیں ہوتا ہے, بلکہ تاخیر نہیں ہوتی ہے بلکہ اس کام کو بخوبی اپنے انجام تک پہنچا دیا جاتا ہے. اس لیے کوشش کی جاتی ہے کہ جناب بدھ کے روز یا پیر کے روز شروع کیا جاتا ہے. اسی طرح سے اعمال کا تعلق بھی اسی طرح کا ہے کہ کب پروردگار سے رابطے میں رہے انسان, کب دعا کرے, کب مانگے, کب اپنی خطاؤں کی بخشش خدا سے مانگے, کب گریہ و زاری کرے اس کی بارگاہ میں. انسان کو تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ہر وقت ہر آن ہر لحظہ پوری زندگی جو ہے وہ اس سے رابطے میں رہے, اس کی بارگاہ میں حاضر رہے. مگر کچھ اوقات کا بھی عمل دخل ہے, کچھ ساعتوں کا بھی عمل دخل ہے, کچھ ایام کا بھی, کچھ شبوں کا بھی, کہ ان ایام میں, ان اوقات میں, ان شبوں میں, ان راتوں میں اگر دعا کی جائے, کچھ مانگا جائے تو وہ دعا رد نہیں ہوتی, وہ دعا مقبول ہوتی ہے. جو مانگا جاتا ہے وہ پروردگار عطا کرتا ہے. اسی طرح سے دنیا اور آخرت کی کامیابیاں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ کون سے اعمال ہیں کہ کب انجام دیے جائیں, کس وقت دیے جائیں, دوپہر میں دیا جائیں یا رات میں دیے جائیں, یہ سارے اوقات کا بھی عمل دخل ہے انسان کے عمل کی قبولیت کے لیے. ان سات دنوں میں سے, سات شبوں میں سے ایک شب ہے جسے شب جمعہ کہا جاتا ہے. اس کی بڑی فضیلتیں بیان ہوئی ہیں, علماء نے بیان کیے ہیں, علماء نے ائمہ اطہار سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احادیث بیان کی ہیں. اس میں سے سب سے پہلی حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللهم صل على محمد وآل محمد شب جمعہ کی فضیلت کے بارے میں اور جمعہ کا بھی اس کے ساتھ تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ شب جمعہ اور جمعہ کی 24 ساعتیں ہیں.
और हर साथ में परवरदिगार आलम 6 लाख इंसानों को जहन्नम से आज़ाद करता है। शब जुमा और रोज़ जुमा की 24 सातें हैं, हर सात में 6 लाख इंसानों को परवरदिगार जहन्नम से आज़ाद कर देता है। तो ये 6 लाख से आप अगर 24 सातों से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1,44,00,000 अफराद को परवरदिगार शब जुमा से लेकर जुमे के आखिर तक जहन्नम से आज़ाद करता है। तो ये सातें हैं कि जिनकी बदौलत परवरदिगार ने अहमियत दी है, उनकी नज़र करम है, नज़र ख़ास है कि इन्हीं में अगर कोई दुआ करता है, कोई अपनी लग्जिशों से ताइब होता है तो परवरदिगार उसे जहन्नम से, अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा गुनाह कर चुका है, कोई सी ऐसी गलती सरजद हो चुकी है कि जिसका परवरदिगार ने अपनी लारे किताब में आग का वादा दिया हुआ है, अगर वो ताइब होता है और दुआ करता है तो परवरदिगार उसे जहन्नम से आज़ाद कर देता है। और दूसरी रिवायत है मेरे छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ज़वाल जुमरात से ज़वाल जुमा के दरमियान जिस शख्स की मौत वाक़ हो वो फिशार कब्र से महफूज रहेगा। ज़वाल जुमरात से लेकर ज़वाल जुमा तक तकरीबन 24 घंटे होते हैं, इसके दरमियान अगर किसी की मौत वाक़ होती है तो परवरदिगार आलम उससे फिशार कब्र को उठा देता है। देखिएगा, ये भी एक सआदत है कि परवरदिगार किसकी मौत कब करार देता है। दुआ कीजिए परवरदिगार आलम हम सब की मौत ज़वाल जुमरात से लेकर ज़वाल जुमा के दरमियान करार देता है कि इशार कब्र से हम सब महफूज रहें। और बहुत सारे भी अहमाल हैं मगर वो मेरा मौजू नहीं है, इसलिए ये बयान नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि शब जुमा और जुमरात की फजीलत पर यह बात हो रही है तो इसलिए बस सिर्फ वो ही बयान कर रहा हूँ। वरना कब अजाब कब्र और फिशार कब्र से बचने के बहुत सारे तरीक़े हैं, बहुत सारे अमाल हैं, बहुत सारी नमाज़ें हैं, वह इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो इंशाल्लाह आपकी खिदमत में बयान करूँगा। एक सलावात और पढ़ी मोहम्मद वाले दूसरी गुजारिश आपकी खिदमत में ये है कि देखिए, हम बहुत ही फरामोश करने वाले इंसान हैं, बहुत भूल जाते हैं कि परवरदिगार ने हमारे ऊपर क्या करम किया है, कौन से इंसानात एहसानात किए हैं, भूलते हैं, बहुत भूलपन का शिकार है ये हज़रत इंसान। कोशिश नहीं करता कि जनाब शब जुमा जुमे की रात आने वाली है तो हमें एहसास नहीं होता कि जनाब कौन सी रात आने वाली है, मगर परवरदिगार इतना करीम है, इतना करम करता अपने बंदों पर। मौला फरमाते हैं कि शब जुमा अल्लाह ताला मोमिनीन की इज़्ज़त बढ़ाने के लिए मलाइका को आसमान अव्वल पर भेज देता है। यही छठे इमाम ही का फरमान है, अगर नोट करना चाहें तो छठे इमाम फरमाते हैं कि शब जुमा अल्लाह ताला मोमिनीन की इज़्ज़त बढ़ाने के लिए मलाइका को आसमान अव्वल पर भेज देता है कि वो उनकी नेकियों में इजाफ़ा करें और उनके गुनाह मिटा डालें। उसकी वजह यह है कि हक़ ताला रहीम व करीम है, उसकी इनायतें और अताएँ वसी हैं। देखिएगा कितना बड़ा अहतमाम है हमारे रब की तरफ से, हमारे खालिक व मालिक की तरफ से। हम शब जुमे की तैयारी के लिए कम अज़ कम जहन में भी ये बात नहीं आती है कि अब शब जुमा आने वाली है, कौन सी दुआ पढ़ी जाएगी, कौन सा काम किया जाएगा, मगर मेरा रब हमारा परवरदिगार हम आपसे गाफिल नहीं है, मुझसे गाफिल नहीं है, आपसे गाफिल नहीं है, इसीलिए अपने मलाइका मुकर्रबीन को हुक्म देता है कि जाओ मेरे मलाइका आसमान अव्वल पर जाकर देखो कि कौन से मोमिनीन अमाल अंजाम देते हैं, उनकी इज़्ज़त बढ़ा दो और जो अमाल अंजाम देते हैं उनके गुनाहों को महू कर दो।
ये क्यों ऐसा होता है, क्या परवरदिगार चुपके से ऐसे करता नहीं है? उसके उसकी सिफत करीम है, उसकी सिफत करम करना है, बंदों को नवाजना है। तो इसीलिए मौला फरमाते हैं कि उसकी वजह यह है कि हक़ ताला रहीम व करीम है, परवरदिगार अपने बंदों पर रहम करने वाला है। वो उसे चाहिए कोई ना कोई तरीक़ा, कोई सलीक़ा, कोई एक मामूली सा काम भी उसकी बारगाह में अगर किसी इंसान की जो है वो मकबूल हो तो इंसान उसकी रहीमियत व करीमियत के मंजिल तक पहुँच जाता है, उसका मौरिद बनता है, तो फिर वो उसके रहम व करम का हकदार बनता है और मलाइका उसे रहीम व करीम परवरदिगार के हुक्म पर उसकी इज़्ज़त बढ़ा देते हैं। बाज़ लोग देखिएगा, एक ज़मीनी बात है, बाज़ दफ़ा आप किसी ऐसे फ़र्द को, किसी ऐसी खातून को देख रही होती हैं कि जनाब वो ज़ाहिरन तो कुछ करती नहीं होती हैं, मगर उसके चेहरे पर अजीब सा एक दबदबा होता है, एक इज़्ज़त नमोदार होती है, देखने वाले उनके सामने मरऊब हुआ करते हैं। वैसे ना चाहते हुए भी किसी की इज्जत की जाती है, ये क्यों ऐसा होता है, कभी गौर किया आपने? ये क्यों ऐसा होता है? इन्हीं अय्याम की, इन्हीं सातों की वजह से अगर कोई उनका ख्याल रखता है तो परवरदिगार आलम ने अपने मलाइका को तो हुक्म ही दिया है कि मोमिनी की इज्जत बढ़ा दो जाकर। हर एक की इज्जत थोड़ी बढ़ती है, जो अमल करता है उसकी बारगाह में जाने की कोशिश करता है, उसके तकर्रुब हासिल करने की कोशिश करता है, उस मोमिन उस मोमिना की इज़्ज़त बढ़ा दी जाती है। तो उसके चेहरे पर उसकी शख्सियत में एक अनजानना सा एक रोब व दबदबा होता है कि जो आम इंसानों से उसे बाला व बरतर कर देता है। तो ये वो चीज़ें हैं कि जो शब जुमा इंसान मुतवज्जे होता है। देखिए बहुत सारे काम काज होते हैं, ये भी ये नहीं है कि जनाब बस सब कुछ काम, आप ख़वातीन हैं माशाल्लाह से, घरेलू ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, बच्चों की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। एक तो सबसे पहली बात यह है कि शब जुमा कब से कब तक, देखिएगा ये भी लिमिटेशन है, हम यहीं समझ रहे हैं कि जनाब मगरिब की आज़ान के बाद हम शुमार ही नहीं करते हैं, आम रूटीन के कामों में लगे रहते हैं, बच्चों को खाना खिलाया, ख़ुद खाना खाने के बाद हमें ये लगता है कि अब से शब जुमा शुरू हो गया है। नहीं, आज़ान फजर से, आज़ान मगरिब से लेकर आज़ान फजर तक शब है, पूरी रात। जैसे सूरह कदर में मतलअल फजर का मतलब है आज़ान फजर तक, ये जो है सलामती है का मतलब ये है कि शब जुमा भी रोज़ जुमरात की बात तो गुजर गई, शब जुमा की बात है कि आज़ान मगरिब से लेकर फजर तक। अब बात यह है कि मसरूफियात होती हैं, तो जब आपको फुर्सत हो पूरी रात में, बाद लोग समझते हैं कि अब सोना है, नींद आ रही है, बस अब क्या करेंगे, सुबह उठना भी है, ठीक है अब उठना भी है, यकीनी बात है किसने पूरे आगे तक सोना है वो नहीं, मगर बात यह है कि कब कितने अमाल, अकल कम से कम इतना जहन में बात होनी चाहिए कि ये शब जुमा है और अमाल शब जुमा में इंशाल्लाह बयान होगा, अभी तो सिर्फ अहमियत की बात होती है, फजीलत की बात। तो ये जहन में रखिए कि मुझे कुछ करना है आज की रात, क्योंकि मैं मेरा खुदा से ताल्लुक़ और परवरदिगार ने इस शब को फजीलत दी है, मकाम और मर्तबा खुदा की निगाह में, तब तो गुनाहगारों के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, दुआ करने वालों की दुआएं कबूल हो जाती हैं, परेशान हालों की परेशानियां दूर होती हैं, मुश्किलात रखने वालों की मुश्किलें दूर होती हैं। तो क्यों ऐसी होती हैं, क्यों? निगाह कुदरत में इस शब की फजीलत है, मकाम और मर्तबा है, उस शब का कदर, उस शब की कदरदानी में और आप करेंगे तो ये फजीलतें हमारी शामिल हाल होंगी। रसूल अब देखिएगा, बात यह है कि इंसान गुनाहगार है, सुबह से लेकर शाम तक, आप जैसी मोमिनात की बात मैं नहीं करता, उर्फ आम में जो दुनिया में जो आम ज़िंदगी गुजारी जाती है कि यहाँ तो गुनाह का कंसेप्ट ही ख़त्म हो गया है, तसव्वुर भी ख़त्म हो गया है, बेपर्दगी का तसव्वुर भी ख़त्म हो गया, बल्कि अपनी बच्चियों को अपने घर वालों को जितने भी बेपर्दा कर देते हैं उतना आपको मॉडर्न समझने का दौर आया है, और यही अकीदा भी बनता जा रहा है। मसला तो ये है, सबसे बड़ी बात यह है। तो यहाँ इंसान को चाहिए है कि अपने गुनाहों की मगफ़रत बारगाह इज़्दी से मांगे, परवरदिगार की बारगाह में अपनी गलतियों का एहसास करें, गिनवाएँ। देखिए कि दुआ की कबूलियत के लिए जुमरा मोतरज़े के तौर पर एक जुमला आपको खिदमत में गुजारिश करना चाह रहा हूँ। अगर आप कोई दुआ मांगना चाहते हैं तो उसूल दुआ में से एक ये है कि आप पहले अपने गुनाहों को गिन के बताएं परवरदिगार को, ये ख़ता मुझसे हुई है परवरदिगार, फ़लाँ जगह ये हुआ है, गिनवाने के बाद बख्शिश, उसके बाद दुआ करने पर दुआ कबूल होती है।
कबूलियत दुआ। मगर हम क्या करते हैं, माशरे की बुराई हम सब के साथ, ये शैतान मुसलसल रोज़ अज़ल से ही हमें गुमराह करने की तगोदो में है और ख़ुदा से वादा भी ले चुका है कि मैं करूँगा। तो हमें अपने गुनाहों से पनाह खुद लेना चाहिए, मगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरशाद फरमाते हैं, देखिएगा परवरदिगार की जितनी भी मखलूक़ात हैं ना, सिवाय इंसान के मुकल्लफ़ नहीं हैं, उन्हें अक़ल परवरदिगार ने नहीं दी है। जो उनकी फितरत में जो चीज़ें वदियत की गई हैं उसी पर चलती हैं, उनसे सवाल बाजपुरस नहीं है, मुझसे और आपसे है, क्योंकि परवरदिगार ने मुझे और आपको अक़ल दी है, इंसानों को, हज़रत इंसान को अक़ल दी है, फ़हम दी है, फरासत दी है, ईवानों से हमें बाला इसलिए बनाया कि हमें अक़ल दी है कि किस काम को करना है, किस काम को नहीं करना है, किस अमल को अंजाम देना है, किसको नहीं देना है। तो जब मुझे ये महसूस होता है कि मुझसे पूछा जाएगा तो मुझे ख़ुद परवरदिगार से पनाह मांगनी चाहिए, परवरदिगार मेरी गलतियाँ। मगर रसूल अकरम फरमाते हैं कि शब जुमा में मछलियाँ पानी से सर बाहर निकालती हैं और सहराई जानवर अपनी गर्दनें बुलंद करके बारगाह इलाही में अर्ज़ करते हैं कि परवरदिगार इंसानों के गुनाहों के बायस, इंसानों के गुनाहों के बायस हम पर आज़ाब न कीजिएगा। देखिएगा इंसान इतना भी गिर सकता है कि उससे हैवान भी पनाह मांगे। शब जुमा मछलियाँ, समंदर और दरियाओं की मछलियाँ अपने सर बाहर निकालती हैं और जानवर, सहराई जानवर अपने गर्दनों को बुलंद करके बारगाह इज़दीस में ये दुआ कर रहे होते हैं कि परवरदिगार इंसानों की गुनाहों की वजह से हम पर अज़ाब न कीजिएगा। कितना सख्त जुमला है, कितना सख्त। अगर सोचेंगे ना, यही काफ़ी है इंसान के अमल में सुधार पैदा करने के लिए, इसलाह अमल के लिए इतना काफ़ी है कि मेरे अमल से हैवान जो है वो परेशान हैं। हमें तो इतना भी एहसास नहीं होता कि अपने घर में जो बहन है, जो देवरानी है, जेठ है, जेठानी है, उनको परेशान हम कितना करते हैं, उसकी तरफ हम मुतवज्जे नहीं हैं। ये सारी चीज़ें होती हैं। देखिएगा इंसान, मगर यहाँ शब जुमे में जो काम हो अंजाम पाते हैं उनकी बात हो रही है। तो एक मकाम पर इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलातु वस्सलाम देखिएगा इस शब में दुआओं के बारे में, हाजतों के बारे में, मुश्किलात के बारे में मेरे छः पांचवें इमाम फरमाते हैं कि हर शब जुमा अव्वल शब से लेकर आखिर शब तक, अव्वल शब से लेकर आखिर शब, शब की मैंने आपकी खिदमत में आपको भी पता है, अव्वल शब से लेकर आखिर शब तक बालाए अर्श, अर्श के ऊपर एक फरिश्ता ये निदा करता है कि है कोई मोमिन बंदा, है कोई बंदा या मोमिन जो तुलू फजर से पहले दुनिया व आखिरत की कोई हाजत तलब करे ताकि मैं उसकी हाजत पूरी करूं। मुसलसल सदा देता है बालाए अर्श परवरदिगार की तरफ से मुअय्यन फरिश्ता, क्या करता है, आवाज़ देता है, कोई है कोई बंदा मोमिन कि जो मुझसे अपने दुनिया और आखरत की हाजत तलब करे और मैं तुलू फजर से पहले उस हाजत को, उनकी हाजतों को, उनकी मुतालबात को, उनकी हवाइजों को, उनकी परेशानियों को दूर करूं। उसके बाद आवाज़ आती है, कोई बंदे मोमिन जो तुलू फजर से पहले अपने गुनाहों से माफ़ी का तलबगार हो, है कोई बंदे मोमिन जो तुलू फजर से पहले अपने गुनाहों का माफ़ी का तलबगार हो और मैं तुलू फजर से पहले उसके गुनाह माफ़ कर दूँ। ये शब जुमा फरिश्ता जवाब निदा देता है और इसके बाद फरिश्ता तीसरी सदा देता है, है कोई बंदा कि जो इसकी रिस्क में कमी हो और वसअत रिस्क तलब करे और फजर होने से पहले पहले मैं उसकी रिस्क में वसअत अता करूँ। हम कहीं और जाते हैं, देखिएगा यहाँ हमारे माशरे की सबसे बड़ी मुश्किलात हैं। बात यह है कि मैं एक सिलसिला है, एक ज़िम्मेदारी है, एक मस्जिद से ताल्लुक़ होने की बिना पर
ख़वातीन की जो परेशानियाँ हैं वो सबसे ज़्यादा होती हैं, वो बयान भी करती हैं आके, और रोज़ाना यही बात होती है। रोज़ाना एक ना एक खातून अपने शोहर को लेके आती हैं, कभी ख़ुद आती हैं, तो ये मसला होता है कि सवाल करती हैं कि मौलाना साहब इतने अरसे से रोज़गार सही नहीं हो रहा है, हमारी मियाँ का ये मसला है कि रोज़गार छूटता है या छुड़वा दिया जाता है या कारोबार में नुकसान होता है। यहाँ पर परवरदिगार का वादा है शब जुमा कोई तलब करे मुझसे, उसका फरिश्ता मुसलसल सदा दे रहा है कि है कोई ऐसा बंदा कि जिसकी रिस्क में कमी है, जो मुझसे वसात तलब करे, मैं उसके रिस्क में वसात जो है फजर होने से पहले उसकी रिस्क में वसात दे दूँ। और उसके बाद सदा देता है कोई बीमार मोमिन। देखिएगा हम बीमारियों के लिए कहाँ कहाँ जाते हैं, दो तीन दफ़ा चेकअप कराने के बाद फिर तवज़ गुंडों के पीछे पड़ जाते हैं कि जनाब वो फला तावीज़ अच्छी देती हैं, फला दम अच्छा करता है, दम मम ये तावीज़ खुदा ने सब कुछ हमारे लिए पहले से इंतज़ाम किया है, सिर्फ मुंसलिक होने की बात होती है, उस वास्ते से अपने आप को जोड़ने की बात होती है। कि यहाँ भी वो फरिश्ता सदा देता है कोई बीमार मोमिन जिसकी सेहत याबी की उसे परेशानी है, सेहत के बारे में उसे मुश्किलात हैं कि हमेशा बीमार रहती हैं घर वाली घर वाला के बच्चियाँ बीमार रहती हैं, कोई बंदा जो कि बीमार है और वो शिफा तलब करता हो और मुझसे शिफा तलब करे और फजर होने से पहले मैं उन्हें शिफा दे दूँ। परवरदिगार का बंदा रोज़ अव्वल जो है शब अव्वल से लेकर आखिर शब तक ये सदा देता है मुसलसल। बात ये होती है कि जब हम खुदा से शिफा मांगेंगे वो दुआ कबूल क्यों नहीं होती हैं, उसके जो क्या रमूज़ हैं, क्या परवरदिगार की हिकमतें हैं, वो एक अलग मैटर है कि जनाब किसको कब शिफा देनी है, कब जिसमें वसअत देनी है, कब हाजात पूरे करने, ये एक अलग फ़लसफ़ा है। एक दुआ की कबूलियत के वो मवारिद में वो अलग एक बहस है, उस तरफ जाना मेरा मकसूद नहीं है। और उसके बाद देखिएगा वसअत रिज़्क के लिए भी निदा दे रहा है, शिफा के लिए भी दे रहा है, हाजात के लिए भी, परेशानियों के लिए, गुनाह माफ़ करने के लिए। कितनी ऐसी हवाइज हैं हमारी, इससे भी ज़्यादा हो सकती हैं क्या। हमारे घरों में सबसे पहली बात यह है, मुश्किल यही होती है कि जनाब घर में बीमारियाँ होती हैं, परेशानियाँ होती हैं, अनदेखी परेशानियाँ, कोई सिलसिला नहीं है। तो इसलिए खुदा से राबिता करें इस शब में, खुसूसन शब जुमा। आज तो खैर शब हफ्ता लगेगा, ये बात चीज़ों का जो है वो अमल दखल भी इस तरह से होता है कि जनाब वो कुछ देर होती हैं आपके पास, माशाल्लाह से रिकॉर्ड भी हो रहा है और आपको भी बाद में भी सुन सकती हैं, अगर कोई कमी हो और सुनना चाहते हैं तो उसमें भी आ सकता है, वो एक अलग मैटर है। मगर बात यह है कि ये चीज़ें जो है वो उस वक्त जो है वो अपनाई जाती हैं जब वो शब करीब करीब हो। तो इंशाल्लाह ये याद चीज़ें आप याद रखेंगी, तो किस कोई भी परेशानी हो तो आप शब जुमा अव्वल शब से लेकर आखिर शब तक अज़ान फजर तक अपनी हाजात को बारगाह इज्दी में पेश कर सकते हैं। और परवरदिगार का वादा है कि जो अदऊनी अस्तजीब लकुम, तुम मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआएं करता हूँ। एक सलावात पढ़ी मोहम्मद और दूसरी बात आपकी खिदमत में गुजारिश करनी है, देखिएगा शब जुमा परवरदिगार की निगाह में परवरदिगार के यहाँ एक फजीलत वाली शब है, तो वहाँ की कंडीशंस भी बदल जाती हैं। देखिएगा बात यह है कि अगर इतनी ही फजीलत वाली रात है, इतना ही मकाम मर्तबा है, इतने ही फजीलतें और अजर व सवाब दिया जाता है, तो अगर खुदा न खास्ता कोई शख्स, कोई खातून उस हुक्म खुदा की मुखालिफत करती है तो फिर वहाँ फिर सज़ा भी डबल हो जाता है, दुगुना हो जाता है। इसलिए मेरे और आपके इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम मुझे और आपको हुक्म दे रहे हैं कि शब जुमा गुनाहों से बचो। कोई गुनाह सरजद ना होने पाए, तवज्जो के साथ बिल्कुल मुतवज्जे होनी चाहिए कि शब जुमा है। मगर हमारे यहाँ गुनाह का कंसेप्ट बहुत बहुत ही
कम लोगों में पाया जाता है कि वाकई ये गुनाह है, ये ना महरम है, ये ना महरम है, इस प्रोग्राम को देखना चाहिए, इस प्रोग्राम को नहीं देखना चाहिए, किसके सामने जाना चाहिए, किसके सामने नहीं जाना चाहिए, देवर महरम है या नहीं है, जेठ महरम है या नहीं है, ये सारी चीज़ें हमारे यहाँ बहुत कम, बल्कि यहाँ तक कहा जाता है कि ये तो ख़ानदान का मसला है, ये क्या पर्दा है, नहीं। खुसन ख़वातीन के हवाले से जो है वो शब जुमा हो या वैसे हो, मगर शब जुमा ज़्यादा कोशिश कीजिएगा पर्दे के हवाले से। क्यों? अगर किसी नामहरम के सामने अगर खुदा न खास्ता एक छोटा सा भी अगर कोई एंगल निकलता है नामहरम के सामने ना आने वाली कोई ऐसी बात, तो उसकी सज़ा डबल हो जाती है। मसला ये है, तो कोशिश करें कि इमाम फरमाते हैं कि शब जुमा गुनाहों से बचो कि इसमें अज़ाब कई गुना बढ़ जाता है, इसी तरह इस शब में नेकियों का सवाब भी कहीं ज़्यादा हो जाता है, गुनाह की सज़ा भी बढ़ जाती है और सवाब अजर व सवाब भी बढ़ जाता है। कोई शख्स शब जुमा गुनाह से परहेज़ करे तो खुदा उसके साबिका गुनाह माफ़ कर देता है। इमाम फरमाते हैं, मैं नहीं, इमाम फरमाते अगर कोई इस शब की फजीलत को मकाम को मद्द नज़र रखते हुए गुनाहों से अपने आप को बचाता है, एक रूटीन के मुताबिक हमारे यहाँ किसी को गुनाह ही नहीं समझा जाता, अगर किसी ने बताया किसी कभी अकल में ये बात आई कि ये भी गुनाह है, और शब जुमा वो काम याद आकर उसकी डेफिनेशन उसके गुनाह होने पर यकीन होने के बाद उससे अगर शब जुमे की फजीलत को मकाम को कि हुक्म इमाम है कि आज के शब ये गुनाह नहीं करना चाहिए, अगर इस तरह से अपने आप को गुनाह उस गुनाह से बचा देती है, बचा देता है वह शख्स वो मोमिना, तो परवरदिगार उसके समा सबक जितनी भी गुनाह है उनको महू कर देता है, मिटा देता है, माफ़ कर देता है। अगर कोई शब जुमा ऐलानिया गुनाह करे तो वो ज़िंदगी भर सख्ती में मुब्तला रहेगा और उसी गुनाह का अजाब भी ज़्यादा होगा। तवज्जो का तालिब हूँ तो थोड़ी सी इसकी ज़ेहन में कुछ बातें करनी है। देखिएगा, बात यह है कि अलल ऐलान गुनाह, अलल ऐलान गुनाह का मतलब यह है कि देखिएगा बहुत सारे वाक़ियात हैं, बहुत सारे तजुर्बे की बातें हैं, पहले भी मैंने आपकी खिदमत में गुजारिश की कि एक सिलसिला है, एक ताल्लुक़ है कई जगहों से, तो वहाँ मसाइल ऐसे लोग बयान करते हैं कि हमारे यहाँ ये एक तकरीब करने के बाद हमारे घर में परेशानियाँ आती हैं। एक वाकया की खिदमत में अपने आँखों का देखा हुआ और अपने साथ होने जो वाकया हो चुका है वो आपकी खिदमत में गुजारिश कर रहा हूँ। एक निकाह की तकरीब थी, 10 दफ़ा कहने के बाद मुश्किल से बीच में 2 कनात लगे थे, आगे स्टेज भी खुला था, इंट्रेंस भी खुला हुआ था, मगर जब दूसरा मौलाना आए तो वहाँ बैठे एक जगह बैठ के निकाह, जूँ ही निकाह के जुमले ख़त्म हुए जो लड़की का वालिद था उसके चेहरे पर इतनी फिटकार बरस रही थी, गुस्सा मेरे ऊपर और दूसरे मौलाना पर हो रहे थे कि क्या किया यार, महफिल ही ख़राब करा दी, हमारा प्रोग्राम ही हमारा सेटअप ख़राब हो गया। जो ही निकाह के जुमले ख़त्म हो गए उसने कहा कि जो वेटर थे उनको कहा कि फ़ौरन उठा दो, इसका क्या करना है, ये ऐलानिया गुनाह है, पर्दे का अहतमाम ना करना, ना महरम महरम का आपस में मिल लगाना, ना महरम की निगाहों का जो है वो बेपर्दा ख़वातीन, आप देखिए आप सब शादियों में जाती होंगी वहाँ आप जैसी मोमिनात पर्दा करके जाती हैं, वरना तो आपको पता है 4 बजे से लेकर ब्यूटी पार्लर में बैठने के बाद जो आती हैं खातून वहाँ, हमें लगता भी नहीं कभी कि हम किसी मुसलमान की तकरीब में जा रहे हैं या किसी काफिरों की। तो ऐलानिया गुनाह, उसके बाद इसी हाल को मैं बता रहा हूँ, उसके बाद हुआ ये कि जनाब वो फिर कहीं मुलाकात हुई तो मुझसे कहने लगे वो दुल्हन के वालिद, सरकार वो बात ये है कि वो जब भी मैं घर में कोई तकरीब करता हूँ शादी की तो उसके बाद मुझे परेशानियाँ आती हैं। अब ये देखिए इमाम फरमाते हैं जो अलल ऐलान गुनाह करता है तो वो ज़िंदगी भर सख्ती में मुब्तला रहेगा और उसका गुनाह भी बढ़ जाता है। तो ये शब जुमा की फजीलतों में से अगर उसकी मुखालिफत में अगर कोई काम हो, कोई हराम काम अंजाम पाए तो फिर वो पूरी ज़िंदगी उस सख्ती में मुब्तला होगा, कभी रोज़गार के हवाले से होगा, कभी बीमारी की वजह से होगा,
कोई ना कोई परेशानी होती है कि अगर खुदा की मुखालिफत जानबूझकर की जाए ना, इंसान परेशान ही रहता है, कभी खुश नहीं रह सकता, ये मुमकिन ही नहीं है। हाँ, फिर ये सवाल होता है कि काफिर क्यों ऐसा है, वो खुश क्यों हैं? देखिए, काफिर का अकीदा खुदा पर नहीं है। मेरा और आपका अकीदा है, हम खुदा को अपना सब कुछ मानते हैं, रसूल को रसूल मानते हैं, इमाम को इमाम मानते हैं। उसके बाद अगर उनकी अहकाम की मुखालिफत अलल ऐलान करेंगे तो कुछ ना कुछ तो असर तो पड़ेगा ना, ईमान पर भी पड़ेगा, और वहाँ से जो ताल्लुक़ है खुदा और बंदे के दरमियान जो ताल्लुक़ है उसमें, उस पर भी फ़र्क पड़ता है। ईमान की कमज़ोरी होती है जब इंसान गुनाह कर रहा होता है तो उसके अंदर से ईमान निकल चुका होता है। अगर खुदा ना खास्ता तौबा किए बगैर कोई इंसान ऐसे जो बड़े गुनाह हैं उनके करने के बाद तौबा किए बगैर अगर जाता, बाज़ रिवायतों में है कि वो काफिर मरता है, मुसलमान थोड़ी मरता है। तो इसीलिए इमाम फरमाते हैं कि शब जुमा गुनाह से परहेज़ करो, खुदा उसके साबिक जो करेगा उसे उसके गुनाह साबिका गुनाह माफ़ कर देता है, और कोई शब जुमा ऐलानिया गुनाह करे तो वो ज़िंदगी भर सख्ती में मुब्तला रहेगा। ये जो बात देखिएगा, ये एक तज़क्कुर भी है हम सब के लिए कि अगर खुदा ना खास्ता कोई अनदेखी कोई ऐसी बीमारी है, कोई परेशानी है जो साथ नहीं छोड़ती है, मुस्तकिल है, तो अपने मासबक ज़िंदगी पर ज़रा निगाह दौड़ाइएगा कि कहीं खुदा ना खास्ता लाअलमी में भी कहीं पिछली ज़िंदगी में कहीं ऐसा तो नहीं है कि शब जुमा मैंने कोई ऐसी बड़ी ख़ता की है, कोई ऐसा बड़ा गुनाह अंजाम दिया है जो अलल ऐलान जवानी के जोश में या यार दोस्तों के या किसी भी महफिल में जाकर मैंने खुदा की मुखालिफत की तो नहीं है। अगर की है तो तौबा कीजिएगा, इंशाल्लाह वो परेशानी छूट जाएगी, वो ख़त्म हो जाएगी। एक सलावत पढ़ी मोहम्मद वाल मोहम्मद। यहाँ तक जो बात थी वो है शब जुमा की फजीलत। अब शब जुमा करना क्या है? एमाले शब जुमा क्या क्या किया जाए, क्या पढ़ा जाए? तो ये एमाल में सबसे पहला अमल जो है वो कसरत से दुरूद पढ़ना है। दुरूद एक और दफ़ा पढ़िए मोहम्मद आल मोहम्मद पर। देखिए, आम सी हमारी रूटीन की ज़िंदगी में दुरूद का पढ़ना इतना आसान समझते हैं, कभी कभार होंड भी नहीं खिल रहे होते हैं कि जनाब कोई रसूल अकरम का नाम भी आ रहा हो इसमें ग्रामी भी, तो खामोश रहते हैं। मगर मुस्तनद रिवायतों में है कि कल मीज़ान में जो सबसे भारी चीज़ मेरे और आपके नाम या एमाल में जो रखा जाएगा ना, वो है मोहम्मद आल मोहम्मद पर दुरूद भेजना। सल्ले अला सल्ले कितना आसान मामला है। अव्वल शब से लेकर तुलू फजर तक आप जहाँ भी काम कर रही होती हैं, देखिएगा बाज़ अमाल ऐसे हैं कि जिनके लिए वुज़ू शर्त हुआ करता है, कुछ चीज़ मखसूस मकाम पर बैठना होता है, मुसल्ले पे बैठ के बाद चीज़ें क़िबला रुख होकर जो है वो करने की होती हैं, मगर दुरूद के लिए कोई कंडीशन नहीं है। यहाँ तक के लिए इसके लिए कोई तहारत की भी शर्त नहीं है, वज़ू की भी ज़रूरत नहीं है। आप खाना पकाते हुए, चमचा चलाते हुए पढ़ रही होती हैं जनाब, रोटियां बनाते हुए भी आप देखिएगा हमेशा। बस एक और जुमला आपकी खिदमत में गुजारिश कर लूँ, बाज़ इबादतें ऐसी हैं कि जनाब सिर्फ ज़ुबान की हद तक ताल्लुक़ है। अगर हम किसी से बात नहीं कर रहे हैं बल्कि हाथों से काम कर रहे हैं, चल रहे हैं, तभी ये ज़ुबान तो खाली है, इससे तो ये ज़िक्र किया जा सकता कोई भी ज़िक्र। मगर शब जुमा अव्वल शब से लेकर तुलू फजर तक जब आप सो रही हैं उस वक्त तक जितना भी टाइम हो सके जो है कसरत से दुरूद, अल्लाहुम्मा सल्ला अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। 7 किस्म के दुरूद हैं, वो फिर कभी मौका मिले तो आपकी खिदमत में बयान करूँगा, मगर कम अज़ कम जो मुख्तसर हमारे यहाँ जो रिवाज है वो ये है कि अल्लाहुम्मा सल्ला अला मुहम्मद व आल मुहम्मद।
जितना भी आप पढ़ सकती हैं एक तस्बीह ले लीजिएगा, या आजकल तो डिजिटल आई हैं सब कुछ हो सकता है, नहीं तो यहाँ तो काउंटिंग करना नहीं है ना, हमने किसको दिखाना है, अपने आखरत संवारना है, मुझे किसी को दिखाना नहीं कि मैंने ये 1000 मरतबा पढ़ लिया है, 2000 मरतबा मुझे क्या करना है, वो हिसाब करने वाला सबसे बेहतर हिसाब करना है, तो वो तो हिसाब रखता है। सिर्फ यहाँ से मेरे इस्तेआत की बात है कि मेरी तौफीक की बात है कि मैं कितनी दुरूद पढ़ लेता हूँ, कितनी दुरूद पढ़ता हूँ, ये है। तो कसरत से शब जुमा दुरूद पढ़ना है, उसके बाद जुमरात के असर के बाद से रोज़े जुमा के आखिर तक इस दुरूद को 100 मरतबा पढ़ना है। देखिएगा एक दुरूद है वो यहाँ रिकॉर्ड भी होगा, जुमरात के असर से लेकर रोज़े जुमा के आखिर तक इस दुरूद को 100 मरतबा पढ़ना बड़ी फजीलत है। आगे जो आम रिवाज में जो दुरूद है वो है अल्लाहुम्मा सल्ला अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम, ये तो है। उसके आगे है व अहलिक अदुवहुम, व अहलिक अदुवहुम मिनल जिन्न वल इंस मिनल अव्वलीन वल आखिरीन, अहलिक अदुवहुम मिनल जिन्न वल इंस मिनल अव्वलीन वल आखिरीन, ये 100 मरतबा शब जुमा यानी जुमरात के असर से लेकर जुमे के आखिर तक पढ़ना है, 100 मरतबा कम से कम पढ़ना है, इसकी बड़ी फजीलत है। फिर आपकी खिदमत में बयान करता हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ला अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम व अहलिक हलाकत से है, व अहलिक अदुवहुम परवरदिगार हलाक कर दे उनके दुश्मनों को, मिनल जिन्न वल इंस जिन्नों में से हो या इंसानों में से, मिनल अव्वलीन वल आखिरीन अव्वलीन में से हो या आखिरीन में से, यानी उनकी मोहम्मद व आले मोहम्मद के दुश्मनों की हलाकत की दुआ करनी है, खा वो जिन्नों में से हो या इंसानों में से हो, गुज़र चुके हों या आने वाले हों, सब से के लिए दुआ करनी है कि परवरदिगार उन्हें हलाक करें। ये दुरूद जो है वो 100 मरतबा जवाल जुमरात से लेकर जुमे के असर आखिर तक पढ़ना है। और उसके बाद जुमरात के आखिरी हिस्से में, जुमरात का जो दिन गुजरेगा ना आखिरी हिस्से में, तुलू गुरूब आफ्ताब से आधा पौने घंटा पहले एक इस्तग़फ़ार है जिसे करना बहुत ताकीद की गई है, मुस्तहब है, वो आप मफाती उठाएंगे तो वहाँ भी है, मगर मैं बताता हूँ जिनको लिखना है लिखिएगा, या तो फिर रिकॉर्डिंग में आप सुनेंगे, यहाँ भी है। अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि तौबता अब्दिन ख़ादिम मिस्कीनन मुस्तकीनन ला यस्ततीउ लिनफ़सिही सर्फ़ा वला अदला वला नफ़ा वला ज़र्रा वला हयातन वला मौतन वला नुशूरा وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين الأخيار الأبرار وسلم تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد یہ استغفار ہے یہ پڑھنا ہے ایک مرتبہ تین چار کی بات نہیں ہے بہرحال اگر توفیق ہو تو कई मरतबा आप पढ़ सकती हैं मगर एक दफ़ा कम से कम पढ़ना जो है वो अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैही, यहाँ तक तो अक्सर अस्तग़फार में ये जुमले आते हैं। उसके बाद है तौबता अब्दिन ख़ाज़िम मिस्कीनन मुस्तकीनन ला यस्ततीउ लिनफ़सिही सर्फ़ा वला अदला वला नफ़ा वला ज़र्रा वला हयातन वला मौतन वला नुशूरा وصلى الله على محمد وآله وعترته الطيبين الطاهرين الأخيار الأبرار وسلم تسليما, ये दोबारा आपकी खिदमत बयान हुआ है। और उसके बाद ये तो दुआएँ हैं, अस्तग़फ़ार हैं, मज़ीद तफ़सीलात हैं। उसके बाद जो है वो परवरदिगार के लारेज किताब में अलिफ लाम से लेकर वन्नास की सीन तक जितनी भी सूरे जितने भी या आयात आप पढ़ सकती हैं शब जुमा पढ़ना है, जितना अभी आपको मुमकिन हो जितनी भी तिलावत क़ुरान। देखिए ताक़ीवात नमाज में भी तज़किरा इसी का है, ताकीद यहीं की गई है कि ताक़ीवात नमाज में भी तिलावत क़ुरान,
उसके लिए जो है अगर आप फातिहा भी पढ़ लेती हैं सूरह हम्द अपने मरहूमीन के लिए भी, तो बस तिलावत कुरान भी हो जाता है, क्योंकि सूरह हम्द आप पढ़ते हैं, सूरह इखलास उसकी तिलावत होती है, तो मसला वो नहीं है। बहरहाल यहाँ भी शब जुमे के एतबार से जो कुरान करीम की सूरतों की तिलावत करने का है, कुछ सूरों की तरफ आइम्मा अतहार ने कुछ ज़्यादा ही ताकीद फरमाई है कि शब जुमा इन सूरों की तिलावत की जाए, क्योंकि इनके बहुत फ़वाइद है और सवाब ज़्यादा है। शब जुमा सबसे पहला जो सूरा है जिसकी तरफ मेरे और आपके छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स शब जुमा सूरह बनी इसराइल की तिलावत करता है, जो भी मोमिन मोमिना शब जुमा सूरह बनी इसराइल कुरान मजीद का सातवां सूरा है तिलावत करता है, तो वो इमाम असर अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की ये खिदमत में हाज़िरी नसीब होने से पहले उसे मौत नहीं आएगी। देखिए मैं और आप कितने मुतमन्नी हैं, कितनी ख्वाहिश है, कितनी जुस्तजू है कि हम इमाम की ज़ियारत कर सकें, हमें इमाम की ज़ियारत नसीब हो। तो मेरे और आपके इमाम छठे इमाम फरमाते हैं कि हमारे चाहने वालों, अगर इतनी ही तमन्ना है, इतना ही शौक़ है, इतना ही वलवला और मगन लगन से चाहते हो कि हमारे कायम की ज़ियारत करना चाहते हो, तो फिर शब जुमा तसलसल के साथ सूरह बनी इसराइल की तिलावत करें। और इमाम देखिएगा, इमाम सिर्फ ये नहीं कहते हैं कि जनाब होगी या नहीं होगी, नहीं, गारंटी के साथ कह रहे हैं कि जो शब जुमा सूरह बनी इसराइल की तिलावत करेगी करेगा, उसे इमाम असर की हाज़िरी नसीब होगी, होने से पहले उसे मौत नहीं आएगी। यानी इमाम हतमन कह रहे हैं कि अगर कोई सिद्क़ दिल से इस तमन्ना के साथ, इस जस्तजू के साथ कि मेरे इमाम की मुलाकात नसीब हो, और इस नियत से अगर सूरह बनी इसराइल शब जुमा तिलावत करेगी कोई मोमिना, तो उसे उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब तक कि मौला इमाम असर की ज़ियारत उसे नसीब ना हो। और उसके बाद फरमाते हैं कि और वो इमाम के असहाब में से होगा जो सूरह बनी इसराइल शब जुमा तिलावत करेगा, उसे मौत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कि इमाम की ज़ियारत नहीं होगी, उसकी इमाम की हाज़िरी उसे नसीब नहीं होगी, और उसकी ये गारंटी भी है कि वो असहाब इमाम में से होगा। आप देखिएगा, हमारे यहाँ कंसेप्ट ये है कि जनाब वो जब इमाम जहूर फरमाएंगे, उसके बाद जब पहली सदा देंगे तो 313 जो पहुँचेंगे, हम सब ने जहन में यही बनाया है कि जनाब उनमें से हो सकता, उनमें से होना मुमकिन भी नहीं है। ये भी याद रखिएगा, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आपकी नहीं बात रहा। वो तैयुल अर्ज़ करने वाले होंगे, हवा उनके इशारों पर उन्हें चला रही होगी, उनकी अवसाब जो बयान हुए तो हमारे अक्ल माफिया से भी बालातर हैं, मगर जो बाद में आहिस्ता आहिस्ता जो शामिल होंगे उनमें से तो हो सकते हैं ना, या तो फिर उम्मीद ही करना छोड़ दें कि मुमकिन नहीं। नहीं, ये जो एमाल जो बता रहे हैं ना आइम्मा अतहार मुझे और आपको कि शब जुमा ये करो तो ये होगा, हमें तरगीब दिलाई जा रही है, तैयार किया जा रहा है कि हमारे आने वाले कायम की सिफाइयों में भी इजाफा हो और इनकी ईमान में भी इजाफा हो। तो इमाम फरमाते हैं कि जनाब अगर कोई शब जुमा सूरह बनी इसराइल की तिलावत करता है तो उसकी मौत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कि साहिब असर की हाज़िरी नसीब नहीं होती है, और वो इमाम के असहाब में से होगा। और दूसरा सूरह यही इमाम छठे इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई शब जुमा सूरह कहफ, सूरह कहफ के बारे में आपने सुना होगा कि जब मेरे मजलूम करबला को शहीद करने के बाद सब सर को तन से जुदा करके नज़े पर जब चढ़ाया था, तो इसी सूरह की 9वीं आयत की तिलावत कर रहे थे। ये जो तिलावत कुरान का आपने सुना ना, मगर कभी आपने सुना होगा उलमा से खुतबा से कि कौन सी आयत किस सूरह की पढ़ रहे थे, सूरह कहफ की आयत नंबर 9 पढ़ रहे थे मुसलसल करबला से लेकर शाम तक। तो ये वो सूरह है, 18वां नंबर का सूरह है कुरान मजीद का,
कि इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स, कोई मोमिना, कोई मर्द, कोई औरत अगर शब जुमा सूरह कहफ की तिलावत करता है तो वो मरेगा नहीं मगर शहादत की मौत मरेगा, शहादत की मौत मरेगा, और क़ियामत में अल्लाह उसका हशर शहीदों के साथ करेगा और वह अपने साथ और उन्हीं के साथ रहेगा। देखिएगा कितना बड़ा, मैं और आप चाहते हैं कि अगर किसी यहाँ भी, देखिएगा एक बात आई है तो आपकी खिदमत में बयान करता हूँ कि हमारे यहाँ शहादतों का सिलसिला कुछ ज़्यादा ही हो रहा था, खुदा का शुक्र है कि कुछ कम हुआ है जो मारदाड़ का जो सिलसिला था। कि हाँ हराम हम हर एक को शहीद तो कहते हैं, हमारी दुआ भी है कि परवरदिगार उन तमाम शहदा को शहदा करबला के साथ मशहूर भी करे, मगर बात असल हकीकत क्या है, हकीकत यह है कि निगाह कुदरत और निगाह रिसालत और निगाह इमामत में शहीद हो वो कामयाब हैं। तो यहाँ इमाम फरमाते हैं कि सूरह कहफ जो भी शख्स, जो भी मोमिन मोमिना सूरह कहफ की तिलावत शब जुमा करेगा वो मरेगा नहीं मगर शहादत की मौत मरेगा, और क़ियामत में परवरदिगार शहीदों के साथ उनका हशर करेगा, यानी शहीदों की तरह उसका हिसाब किताब होगा और उन्हीं शहीदों के साथ वो मोमिन और मोमिना रहेंगे। और उसके बाद फरमाते हैं कि जो शख्स शब जुमा तासीन, तासीन से शुरू होने वाली तीन सूरे हैं, तीन सूरे हैं, अगर इन सूरों को पढ़ेगा तो वो खुदा का दोस्त शुमार होगा। शब जुमा तासीन वाली तीन सूरे हैं कि जिनको पढ़ने वाला परवरदिगार अपना दोस्त बनाता है, उसे दोस्तों में शुमार करता है, उसे खुदा की हिमायत और अमान हासिल होती है। देखिएगा बात यह है कि मुझे अगर किसी आम माशरे में किसी उस एरिए का एक मोतबर शख्स की भी हिमायत हासिल होती है तो सीना चौड़ा करके चलते हैं कि फ़लाँ का जानने वाला वो हमारा हिमायती है। अगर किसी इंसान को खुदा की हिमायत हासिल हो फिर उसे किसी दुनियावी किसी चीज़ की ज़रूरत तो है नहीं ना, सब कुछ खुदा के हाथ में है, सब कुछ उसी का देन है, उसी की दी हुई चीज़ें हैं, उसी की नेमतें हैं। अगर किसी बंदे को खुदा की हिमायत हासिल हो और खुदा का आमान भी उसे हासिल हो तो उसे फिर क्या चाहिए, इस दुनिया में तो बस उसी के अलावा कोई नहीं है। इसीलिए मौला फरमाते ना दुआ कुमेल में कि परवरदिगार मैं दुनिया की मुसीबतों से तो निमट लूँगा मगर तेरे नज़र करम ना हो तो वो मुझसे बर्दाश्त नहीं है। तो ये चीज़ें हैं कि ये चीज़ें, ये सूरे सूरे तासीन वाली तीन सूरे हैं जो कुरान की तकरीबन आखिरी आयतों में, आखिरी से थोड़ा सा आगे के सूरे हैं, अगर वो पढ़ते हैं तो परवरदिगार उनको अपना दोस्त शुमार करता है और खुदा की हिमायत और अमान हासिल होगी, फ़क्र व तंग दस्ती से महफूज रहेगा। देखिएगा यहाँ भी फ़क्र व तंग दस्ती का मसला जो है वो अक्सर पेश आता है। आप तमाम से गुजारिश है, जहाँ तहाँ तक बात पहुँच रही है वहाँ तक भी है कि अगर कहीं फ़क्र व तंगदस्तगी, रोज़गार में अगर कमी है, कोई जॉब का मसला है, बच्चों का मसला है, घर वाले का मसला है, घरवाली का मसला है, अगर ख़ानदान में भी किसी का भी मसला है, जिस किसी का भी अगर आपको या वो ख़ुद भी अगर बयान करता है कि जनाब रोज़गार का मसला है, तंगी है, वसत रिज़्क़ नहीं है, तो आप उनको ये इमाम के कौल को आप आगे उनके साथ उनके सामने पेश कर सकते हैं। अगर तासीन वाली तीन सूरे अगर पढ़ेंगे तो परवरदिगार का वादा है, ये कौल मासूम है कि उसे फ़क्र व तंग दस्तगी से महफूज रहेगा परवरदिगार, और आखरत में उसे बहिश्त में और इस क़दर नेमात मिलेंगी कि वो राज़ी व खुश होगा। ये तीन सूरों का पढ़ने वाला परवरदिगार आलम उसे आखरत में बहिश्त में इस क़दर इन नेमात इनायत करेगा कि वो राज़ी हो जाएगा और फिर खुदा उसे उसकी रज़ा से भी ज़्यादा अता करेगा और वो सौ हूरें उसकी ज़ौजियत में रहेंगी, परवरदिगार उसकी रज़ा से भी ज़्यादा दे देगा। परवरदिगार इनायत करने वाला है, वो करीम है। देखिएगा बात यह है कि हमेशा दुआओं में भी ये कहा जाता है और ये आइम्मा अतहार की तालीम करदा दुआओं में यह है कि परवरदिगार मेरे हिसाब से तो अता ना कर, अपने हिसाब से अता कर वाली बात होती है। मैं हमारी अकलें, हमारी सोच व फिक्र बहुत महदूद होती हैं कि जनाब मुझे एक घर मिले बस मेरा मेरी सोच, मेरी अकल जो है उससे आगे नहीं जा सकती है, मगर बात यह है कि परवरदिगार करीम है कि वो
हम सब का खालिक व मालिक है, वो बेहतर जानता कितना किस इंसान को कितना दिया जाए, कब दिया जाए। इसीलिए यहीं जुमले अइमा ताहिरीन ने हम सबको तालीम की है कि जनाब जब भी बारगाह खुदावंदी में दुआ करो तो इस अंदाज़ से करो कि परवरदिगार मेरे हिसाब से ना दे, अपने हिसाब से दे। और इसी तरह से चौथे इमाम जो है एक मकाम पर जो है वो सवाल करते हैं बारगाह यजदी में, फरमाते परवरदिगार मेरे गुनाहों को देखकर मुझे सजा न दे, अपने रहमियत के हिसाब से मेरा हिसाब ले ले। तो ये परवरदिगार से एक राबिता है, इस सिलसिले में बात होती रहती है। और उसके बाद जो है जो अगला सूरा है वो हामीम सजदा, कुरान मजीद का 41वां सूरा है कि जिसके बारे में छठे इमाम फरमाते हैं कि जो शख्स शब जुमा हामीम सजदा की तिलावत करे तो क़ियामत में खुदा ताला उसका नामा एमाल उसके दाएं हाथ में देगा। शब जुमा हामीम सजदा जो तिलावत करेगा परवरदिगार कल क़ियामत के दिन ये जो कब्र में उतरने के बाद मेरे और आपके नामा एमाल अपने कफन पर अपने शहादत की उंगली से अपने लुआब दहन की सियाही से लिख के जो फरिश्ता मेरे और आपके गले में डालकर जाएगा ना कल क़ियामत के दिन जब महशर में महजर खुदा में जब हम में और आप हाजिर होंगे तो उस वक्त फ़ैसला होगा कि ये जन्नती है या ये दोज़खी है। वो किस बिना पर होगा, वहीं पर ये फ़ैसला होता है कि जनाब किसके दाएँ हाथ में नामा एमाल है वो जन्नत में जाएगा, जिसके उल्टे हाथ में है वो गुनाहगार है। तो यहाँ भी परवरदिगार आलम का ये बस ये बरहक वली ये बरहक मेरे और आपके छठे इमाम फरमाते हैं कि अगर जो शख्स हामीम सजदा सूरह जो है वो शब जुमा तिलावत करेगा तो क़ियामत में परवरदिगार आलम उसका नामा एमाल उसके दाएं हाथ में देगा, उससे हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा और वो मोहम्मद व आल मोहम्मद के रुफ़क़ा में शुमार होगा। सलावात पढ़िए मिल के मोहम्मद आलम हम आमाले शब जुमा की तफसील में छठे इमाम की इस रिवायत तक पहुँचे थे कि जो शख्स शब जुमा हामीम सजदा की तिलावत करता है तो क़ियामत में परवरदिगार आलम उसका नामा एमाल उसके दाएं हाथ में देगा और उससे हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा और वो मोहम्मद व आल मोहम्मद के रुफ़क़ा में से शुमार होगा। इसके बाद मेरे और आपके पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम अरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स शब जुमा सूरह साद कुरान मजीद का 38 नंबर का सूरह है इसकी जो तिलावत करे तो उसको दुनिया और आखिरत की भलाई अता होगी और उसे उतना दिया जाएगा कि जितना कि किसी नबी मुरसल या मलक मुकर्रब को दिया जाता है। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स जो मोमिन मोमिना शब जुमा सूरह साद जो कि कुरान मजीद का 38 नंबर का सूरह है की तिलावत करे तो उसको दुनिया व आखरत की भलाई अता होगी और उसे उतना दिया जाएगा कि जितना किसी नबी मुरसल या मलक मुकर्रब को दिया जाता है। वो ख़ुद बहिश्त में जाएगा ही मगर अपने अहल खाना में से जिसे चाहे हत्ता कि अपने खिदमतगार को भी बहिश्त में ले जा सकेगा। सूरह साद की तिलावत जो कि 38 नंबर का सूरा है जिसकी तफसील मेरे पांचवे इमाम ने बताया कि जो भी शब जुमा तिलावत करेगा उसे दुनिया व आखरत की भलाई अता होगी। देखिएगा बात यह है कि मैं और आप मोहम्मद व आल मोहम्मद के शफाअत के तलबगार हैं मगर कुछ मवारिद कुछ अमाल कुछ नेकियां ऐसी हैं कि जिनके बदले में परवरदिगार आलम ख़ुद इस मोमिन और मोमिना को शाफी बना देता है शफी बना देता है। तो उन्हीं में से एक ये है कि अगर कोई मोमिन मोमिना और शब जुमा सूरह साद की तिलावत करता है या करती है तो मौला फरमाते हैं कि वो ख़ुद है तो जन्नती
मगर उसे इतना अख्तियार भी होगा कि अपने अहल आयाल को तो ले ही जाएगा, मगर उसके अलावा जो उसके अहल में शुमार भी नहीं होता है, जैसे खिदमतगार का मतलब आप समझती हैं, अहल ज़ुबान हैं माशरे में जो इनके यहाँ घरों में जिनके यहाँ काम करने वालियाँ आती हैं या काम करने के लिए मुलाजमीन रखे जाते हैं जिन्हें खिदमतगार कहा जाता है, हालांकि उनकी अहल आयाल में शुमार नहीं होते हैं, उनको भी चाहें तो जन्नत ले जाने का अख्तियार उस कारी सूरह सात को हासिल होगा कि जो शब जुमा इसकी तिलावत करते हैं। उसके बाद मेरे और आपके छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहि सलाम फरमाते हैं सूरह अहक़ाफ़, सूरह अहकाफ कुरान मजीद का 46 नंबर का सूरह है, जो शब जुमा तिलावत करेगा करेगी वो दुनिया में खौफ व ख़तर और आखरत में दिलगिरी और परेशानी से अमन में रहेगा, यानी अमन व अमान हिफाजत के खातिर ये सूरह अहकाफ की तिलावत शब जुमा में की जाए तो यहाँ दुनिया में कोई खौफ कोई ख़तरात उसके लिए नहीं होंगी। परवरदिगार इस सूरत की तिलावत की अवज़ में तमाम खौफ ख़तरात उससे दूर करेगा और आखरत में भी दिलगिरी और परेशानी से अमन में रहेगा। देखिएगा दो बातें हैं इसमें, दुनिया और आखरत की दोनों खौफ व ख़तरात और परेशानियों का हल बताया है कि हम कभी कभार दुनियावी परेशानियाँ हमारी मद्दनज़र तो होती हैं मगर आखरत के बारे में बहुत कम सोचा जाता है, मगर परवरदिगार का ये करम है अपने बंदगान पर कि अगर कोई शख्स शब जुमा सूरह अहक़ाफ़ की तिलावत करता है तो दुनिया और आखरत की परेशानियों और ख़तरात से उसे महफूज रखेगा। इसलिए गुजारिश है कि अगर कोई मसला हो, कोई इधर की हो परेशानी, दुनियावी हो या अखरवी कोई परेशानी अगर मद्देनज़र हो तो भी इसकी तिलावत की जा सकती है। और उसके बाद शब जुमे में दूसरे सूरों के अलावा सूरह वाक़िआ की तिलावत करने की ताकीद की गई है और इसके लिए इमाम फरमाते हैं कि जो सूरह वाक़िआ शब जुमा तिलावत करेगा अल्लाह उसको अपना दोस्त बनाएगा, दुनिया में बदहाली तंगदस्ती और आफात से महफूज रहेगा और अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम मौला के रफ़ीकों में शुमार होगा। और यह सूरह मौला से मखसूस है, खुसूसन शब जुमा के अमाल में ज़्यादा ताकीद की गई है कि सूरह वाक़िआ की तिलावत की जाए और पहले भी आपकी खिदमत में गुजारिश की है, खुसूसन तंगदस्ती और फ़क्र रिस्क में कमी के लिए ये जूद असर सूरह है कि अगर शब जुमा उसके अलावा भी अगर सोने से पहले यह सूरह पढ़ा जाए तो रिस्क में वसअत पैदा होती है, परवरदिगार करम करता है। और इसीलिए इमाम फरमाते हैं कि अगर शब जुमा सूरह वाक़िआ की तिलावत करता है तो उस बंदे को उस क़ारी सूरह वाक़िआ को परवरदिगार अपना दोस्त बना देता है और दोस्त हमेशा अपने दोस्त से हमेशा हल्का हाथ रखता है, उस पर हमेशा करम करता है। तो परवरदिगार हम सब को तौफीक दे कि हम सूरह वाक़िआ पढ़ कर खुदा के दोस्त बने और परवरदिगार हमें दोस्तों वाला सलूक करें हम सब से। सूरह वाक़िआ के एक और फ़ायदा है वो है मौला के रफ़ीकों में। देखिएगा दुनिया में बहुत सारे जो है वो बहुत सारे नहीं अक्सरियत जो है वो मौला के दुश्मनों में से ही हैं, बहुत कम हैं। रफ़ीक और रफ़ीकों में भी फ़र्क है, कोई नादानी में कोई किसी काम में कमी करने की वजह से अपने आप को रफ़का से ख़ारिज कर भी सकता है, मगर यहाँ इस सूरह की वजह से मौला फरमाते हैं कि मेरे जद के रफ़ीकों में शुमार होगा और इस सूरह का ताल्लुक जो है वो मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से है। इंशाल्लाह सूरह वाक़िआ पढ़ेंगे तो मौला से तवस्सुल भी होगा, उनसियत भी होगी और क़ुर्बत भी होगी और रफ़ीकों में शुमार भी होंगे।
और उसके अलावा रोज़ सूरह जुमा और आइंदा अगर कोई शब जुमा सूरह जुमा की तिलावत करता है या करती है तो उस जुमा और आइंदा जुमे के दरमियान उसका कफ़ारा शुमार होता है। शब जुमा अगर कोई सूरह जुमे की तिलावत करते हैं ये सआदत नसीब होती है तो उससे लेकर अगले जुमे तक शब जुमे तक के बीच की जो गुनाह है उनका कफ़ारा ये एक सूरह की तिलावत बन जाती है। तो कोशिश करें कि कम से कम शब जुमा ये तकरीबन 10 सूरे हो गए हैं उनमें से अगर वक्त की कमी हो तो कम से कम सूरह जुमे की तिलावत करना है या उससे पहले जितने भी बताएं जैसे सूरह वाकिया सूरह साद सूरह तासीन वाली आयतें और सूरह बनी इसराइल सूरह कहफ ये सारी अगर नहीं पढ़ सकती हैं तो कम से कम एक आद की तिलावत ज़रूर कीजिएगा क्योंकि ये सारे सूरे अगर आप आधी रात तक भी अगर जागती हैं 3 बजे तक भी तो ये पढ़ने के ऊपर भी है। अगर आप अच्छा पढ़ती हैं कुरान क़िरात से वाकिफ़ है रूखानी आती है रवाखानी आती है तो फिर आप इन टाइम आप पढ़ सकती हैं नहीं तो फिर मुश्किल हो जाती है। कि देखिएगा बात यह है कि सीखना तो है मगर बात यह कि जितना आप कर सकती हैं उतना कीजिएगा। कोई ऐसा ना हो कि कोई इन तमाम सूरों में से एक सूरह भी शब जुमा ना पढ़ पाएँ तो फिर तो अपने ऊपर सोचना चाहिए कि कितना नुकसान हम कर रहे हैं अपनी दुनिया और आखिरत दोनों के लिए। ये तो सूरों के हवाले से ये सूरे पढ़ने हैं शब जुमा इतने सूरे इतना इतना सवाब बकौल मासूम आपकी खिदमत में बयान हुआ। और उसके बाद है कौन सी नमाज़ें शब जुमा पढ़ी जाएं किस तरह की नमाज़ें नमाज़ पढ़ रहे हैं तो उसमें क्या पढ़ना है। तो देखिएगा इसमें शब जुमे में सबसे पहली जो नमाज़ का तज़किरा हुआ है वो नमाज़ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। नमाज़ अमीरुल मोमिनीन ये 4 रकात नमाज है। हर रकात में 1 मरतबा सूरह हम्द और 50 मरतबा सूरह तौहीद सूरह इखलास सूरह कुल हुवल्लाह जिसे कहते हैं। 4 रकात नमाज है। हर रकात में आपने सूरह हम्द के बाद 50 मरतबा सूरह तौहीद पढ़नी है यानी 4 रकात में 200 मरतबा आपने सूरह तौहीद की तिलावत करनी है। ये शब जुमे की पहली नमाज है जिसकी बड़ी फजीलत बयान की है और मेरे 6ठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स शब जुमा नमाज अमीरुल मोमिनीन पढ़े तो वो गुनाहों से ऐसे पाक हो जाता है जैसे आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ है और उसकी तमाम हाजात पूरी हो जाएंगी। यानी ये 2-4 रकात नमाज है। शब जुमा की फजीलत को मद्दनज़र रखते हुए अगर 4 रकात नमाज आप पढ़ेंगी कोई भी मोमिन पढ़ता है तो इमाम फरमाते हैं कि उनके गुनाहों से ऐसे पाक हो जाएगा जैसे कि वो आज माँ की पेट से पैदा हुआ है और जो भी हवाइज है वो सब पूरी हो जाएंगी। यानी कम अज़ कम शब जुमा 2-4 रकात नमाज अगर पढ़ सके तो यही काफ़ी है इंसान की बख्शिश के लिए भी और हवाइज के पूरे होने के लिए। और दूसरी नमाज है 2 रकात नमाज है कि हर रकात में हम के बाद 15 मरतबा सूरह ज़िलज़ाल। और ये एक और मसला भी है आपकी खिदमत में जो सूरह ज़िलज़ाल ज़बानी अक्सर को याद नहीं होता ये सूरह याद नहीं है तो मुस्तहब नमाज़ों में जो बड़े बड़े सूरों का जो कहा जाता है उसमें आप लेके भी हाथ में लेके भी पढ़ सकती हैं उसमें ज़बानी याद होना शर्त नहीं है। तो ये जो सूरे सबको याद नहीं है सब हाफिज़ कुरान तो नहीं है चलो कारी तो बन सकते हैं वो मसला नहीं है हर एक अगर हाफिज़ जो है वो बहुत हमारे यहाँ थोड़ा सा रुझान अभी आया है इंशाल्लाह ये आगे बढ़ेगा तो एक वक्त में ये सिलसिला हो जाएगा इंशाल्लाह। मगर बात यह है कि सूरह ज़िलज़ाल अगर किसी मोमिना को किसी मोमिन को याद नहीं तो आप खोल के पढ़ सकती हैं देख के भी पढ़ सकती हैं 15 मरतबा सूरह हम्द के बाद
पढ़ना मरतबा सूरह जलजाल पढ़नी है दोनों रकातों में। पहली रकात में भी सूरह हम के बाद 15 मरतबा सूरह जलजाल पढ़नी है और दूसरी रकात में भी सूरह हम के बाद 15 मरतबा सूरह जलजाल पढ़नी है। और इमाम फरमाते हैं कि इस नमाज़ का पढ़ने वाला अजाब कब्र और क़ियामत के हौलनाकी से अमन में होगा। यानी इस नमाज़ का पढ़ने वाला जो सूरह जलजाल दोनों रकातों में सूरह हम्द के बाद 15 मरतबा पढ़ेगा वो क़ियामत कब्र के अजाब से और क़ियामत की हौलनाकी से अमन में होगा। तीसरी नमाज है नमाज मगरिब की पहली रकात में और इस शब की फजीलत में और आमाल में से तीसरी जो नमाज का तरीक़ा है वो ये है कि वाजिब नमाज है मगर उसमें सूरह बदलना है, अलग से कोई नमाज नहीं है। नमाज मगरिब की पहली रकात में सूरह जुमा और दूसरी रकात में सूरह तौहीद, दूसरी रकात में सूरह हम्द के बाद सूरह तौहीद ही पढ़नी है जो आम तरीक़ा है। और नमाज ईशा की पहली रकात में जुमा फिर पढ़नी है सूरह जुमा और दूसरी रकात में सूरह आला, यानी शब जुमे की मगरिबैन की जो नमाज है उसका तरीक़ा कुछ इस तरह से मुस्तहब करार दिया गया है कि मगरिब की नमाज में पहली रकात में सूरह हम्द के बाद सूरह जुमा पढ़ी जाए, दूसरी रकात में सूरह तौहीद है, ईशा की पहली रकात में फिर सूरह जुमा पढ़ना है, दूसरी रकात में सूरह आला की तिलावत करनी है। तो ये अगर याद हो तो सूरह आला भी याद हो तो भी पढ़ें। और शब जुमा नमाज़ों के अलावा मोमिनीन के हक़ में ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करना, मोमिनीन के हक़ में। देखिएगा सिन्फ़ निस्वा के लिए तो खैर बहुत शहज़ादी की शख्सियत को महदूद करने वाली बात है, अक्सर यही कहा जाता है सिन्फ़ निस्वा के लिए नमूना अमल नहीं, पूरी इंसानियत के लिए शहज़ादी नमूना अमल है। यानी कि जनाब सिर्फ सिन्फ़ निस्वा के लिए नहीं, तमाम इंसानियत के लिए हिदायत है, नमूना अमल है। मेरे और आपके दूसरे इमाम हसन मुजतबा सलावतुल्लाह अलैहि सलाम फरमाते हैं कि जब भी मैं देखता था कि मेरी मादर ग्रामी जब मुसल्ले इबादत पर जाती थी नमाज से फारिग होने के बाद जब दुआ करती थी तो मैं सुनता रहता था कि तमाम मुसलमानों के लिए दुआएं, दूसरों के लिए, हमसायों के लिए दुआ करती थी, अपने लिए और हमारे लिए नहीं करती थी। तो मैंने पूछा वालिद ग्रामी आप अपने लिए हमारे लिए दुआ नहीं करती, सब दूसरों के लिए? तो मौला फरमाते कि मेरी वालिदा ने मुझसे कहा कि बेटा हसन, पहला हक हमसायों का है, उसके बाद अपना हक होता है। तो मोमिनीन के लिए एक पैगाम है कि जब भी आप दुआ करें खुसन शब जुमा तो अपने मोमिनीन के लिए करें, अपने बरादरान के लिए करें, अपने ख़ानदान के लिए, हमसायों के लिए, मोमिनीन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करें। क्यों? इसलिए कि मासूम फरमाते हैं कि जो दूसरों के लिए दुआ करता है तो परवरदिगार उसे अपनी दुआ मांगने की नौबत आने ही नहीं देता, उससे पहले उसकी दुआएँ परवरदिगार कबूल कर देता है, उसे इस मरहले तक आने ही नहीं देता। जब मैं दूसरों के लिए आप दुआ करती हैं तो आप अपना मकसद बयान, अपना गर्ज बयान करने से पहले परवरदिगार, क्योंकि परवरदिगार दिलों का हाल जानता है कि मैं क्या मांगने वाला हूँ, किस मरहले में आकर क्या मांगने वाला हूँ, वो पहले से जानता है। मगर बात यह है कि मांगने का तरीक़ा जो है वो किस तरह से मांगा जाता है वो फिर अइमा ने बताया उसी तरीके से, मगर हुक्म यह है कि शब जुमा मोमिनीन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करें, उनकी बिहा पर हमारी दुआएं परवरदिगार कबूल करता। और उसके बाद मेरे और आपके छठे इमाम इमाम जाफर सदक सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स शब जुमा नाफिला मगरिब के आखिरी सजदे में, नाफिला मगरिब जो है वो चार रकात हैं, दो दो रकात करके फजर की तरह पढ़ी जाती है, और उसके आखिरी सजदे में यानी दूसरी रकात के दूसरे सजदे में 7 मरतबा ये दुआ पढ़े। ये दुआ इधर है मेरे पास और मफाती में भी लिखी हुई है और किताब इकबाल में भी और मिसबा में भी ये इस दुआ को लिखा गया है। 7 मरतबा ये दुआ पढ़े तो इस अमल से फारिग होने तक
उसके सारे गुनाह माफ़ हो चुके होंगे। यानी एक मखसूस दुआ है, वो बता देता हूँ। अगर आखिरी नवाफिल मगरिब के आखिरी सजदे में 7 मरतबा अगर इस दुआ को पढ़ा जाए तो इस दुआ से फारिग होने से पहले परवरदिगार आलम उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। वो दुआ ये है कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिवजहिकल करीम वस्मिकल अज़ीम अन तुसल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अन तग़फिर ली ज़म्बियल अज़ीम। फिर से अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिवजहिकल करीम वस्मिकल अज़ीम أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تغفر لي ذنبي العظيم। ये 7 मरतबा रिपीट करना है, वह भी नवाफिल मगरिब के आखिरी सजदे में 7 मरतबा। अगर ये सआदत किसी मोमिन मोमिना को हासिल हो तो परवरदिगार का वली बरहक का ऐलान है कि इस अमल से फारिग होने से पहले परवरदिगार उसके तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है। मैंने कहा ना नवाफिल मगरिब 4 रकात हैं, दो रकात आप पढ़ेंगी पहले, उसके बाद दूसरी जो 2 रकात पढ़ेंगी उसके आखिरी सजदे में ये 7 मरतबा ये इस दुआ को पढ़ना है। यकीनी बात उसके बाद तशहुद और सलाम तो होगा ही, मगर आखिरी सजदे में ये 7 मरतबा दुआ पढ़ने के बाद फिर तशहुद पढ़ेंगे, उसके बाद फिर सलाम। और उसके बाद 8वीं चीज़ जो है वो शब जुमा जो है वो खाने पीने का जो है हमारे यहाँ सिलसिला है, अक्सर मरहूमीन के नाम पर जो है वो फातिहे का सिलसिला होता, वो तो ठीक है, मगर इंसान अपने लिए क्या खाए, किसके चीज़ का इंतज़ाम करे। तो मेरे छठे इमाम फरमाते हैं शब जुमा अनार खाना मुस्तहब है, अनार। और अनार के लिए इमाम फरमाते हैं कि एक अनार एक इंसान पूरा एक ही खाए, किसी उसमें शामिल ही ना करे किसी को, भले कितने चाहते बच्चे हों मगर उसमें गुंजाइश नहीं। इमाम फरमाते एक अनार पर हेड एक ही खाना चाहिए। और उसके बाद कहते हैं कि अगर एक अनार शब जुमा खा लिया तो अगले जुमे तक जो है वो उसका बातिन पाक रहेगा। अंदरूनी तौर पर देखिएगा बात चीज़ें जो है परवरदिगार ने इन खुराकों में भी रखा है कि हमारी अंदरूनी जो है वो तीनत जो है वो बातिन पाक करने के लिए। अमाल तो हैं, औरात भी हैं, अमाल भी हैं, मगर कुछ चीज़ों के खाने से भी किस चीज़ का अमल दखल होता है। तो बाज़ रिवायतों में तफसील है कि अगर एक अनार शब जुमा खाया जाए तो अगले जुमरात तक उसकी जो है बातिन पाक रहता, अगर 2 खाएँ तो अगले दूसरे जुमे तक, अगर 3 खाएँ तो फिर वो लम्बा हो जाएगा, इतना सारा खा भी नहीं सकते हैं। बहरहाल इमाम ने तो दिया है, मुझ जैसे पेटों के लिए 3 भी कम पड़ते हैं वो मसला नहीं। एक सलवात और बड़ी मोहम्मद वाली। एक सलवात और बड़ी मोहम्मद। और उसके बाद जो शख्स नमाज सुबह से पहले 3 मरतबा ये ज़िक्र अगर करे तो उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं, चाहे वो कफ दरिया के से भी ज़्यादा क्यों ना हो, यानी समंदर के ख़तरों के बराबर भी क्यों ना हो, दरिया के ख़तरों के बराबर भी क्यों ना हो, परवरदिगार उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। जो शख्स नमाज सुबह से पहले यानी फजर के लिए जब आप उठती हैं तो फजर की नमाज़ पढ़ने से पहले 3 मरतबा इस जिक्र को पढ़ना है, वो है अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। अक्सर को ये याद होगा ये जिक्र जो है, फिर सुनिए अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। अगर ये जिक्र फजर की नमाज़ पढ़ने से पहले अगर ये 3 दफ़ा जिक्र को पढ़ा जाए तो इमाम फरमाते हैं कि उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं, यहाँ तक कि वो दरिया के ख़तरों के बराबर ही क्यों ना हो। एक सलवात और पढ़ी मोहम्मद वाली।
यहाँ तक मुख्तसर सा तआरुफ था शब जुमा और एमाल जुमा के हवाले से। برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.